भाई आज अपने सामने खड़ी है पोर्शे 718 काइमैन। तो आज अगर बात कर ले इसके ओवरऑल, तो सब लोगों की ये क्वेरी रहती है कि स्पोर्ट्स कार है वो बाहर से तो किलर लगती है, लेकिन उसका इंटीरियर किस प्रकार का रहता है। तो मैं सबसे पहले आपको जो इंटीरियर है वो दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं पूरा इसके अंदर यहाँ से इंटीरियर जो है वो कुछ इस प्रकार का दिया गया है। पूरा ब्लैक कलर का जो इंटीरियर है वो मिल जाता है। कुछ इस प्रकार के स्टीयरिंग व्हील, साथ ही के अंदर अपने को गियर्स, कंट्रोल, इंफोटेनमेंट सिस्टम, एसी वेंट्स, जो कुछ इस प्रकार के यूनिक से जो है वो मिल जाते हैं। सीट अपने को इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिल जाती है और पूरा ओवरऑल और लग्जरी फील जो है वो इसके अंदर बाहर से ही नहीं, जो इंटीरियर है उससे भी मिल जाता है।